हेलो एवरीवन। तो आज हमारे पास है HyperX का एलोय एलाइट जो कि नॉन RGB वेरिएंट है। इसके अंदर हमें मिलता है चेरी MX रेड स्विचेस जो कि काफ़ी बेहतरीन स्विचेस में से माना जाता है, खास करके गेमिंग के लिए बहुत अच्छा होता है। सो पहले आज हम इसको अनबॉक्स करेंगे, फिर देखेंगे इसके लाइट, इसके फंक्शंस, इन सबको आज देखेंगे हम। तो पहले आउटर लुक देखते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे आपका प्रोडक्ट नेम है एलोय एलाइट जो कि नॉन RGB, मैंने जैसा बताया नॉन RGB वेरिएंट है ये साइड्स में देखते हैं तो इधर फिर से प्रोडक्ट का नाम, इधर ब्रांडिंग, बैक साइड में हमें ओ गॉड काफ़ी हैवी सा है ये। आई थिंक इट कैन बी ऑफ मोर देन 1.5 kg। पर हम वेट का भी देखेंगे, प्राइस का भी देखेंगे। सब जानने के लिए हमारे साथ बने रहिए वीडियो के एंड तक। तो बैक में हमारे पास फिर कुछ एक लुक मिलता है कि अंदर से कीबोर्ड कैसा हो सकता है। हमारे पास 2 साल की वारंटी मिलती है, इसके साथ फ्री टेक्निकल सपोर्ट मिलते हैं। इसमें एक ख़ास चीज़ मुझे बाहर से ही दिख रहा है कि एक USB पोर्ट है, दैट इज़ 2.0 USB पोर्ट। तो हम माउस वगैरह लगा सकते हैं, फ़ोन चार्जिंग वगैरह कुछ के लिए भी यूज कर सकते हैं। बेसिकली ये 2.0 का एक स्पेयर कोड है। साइड से अगर हम देखें तो HyperX एलोय एलाइट की ब्रांडिंग है। इस साइड से हमने देखा। अच्छा, मैं एक चीज़ देख पा रहा हूँ कि कहीं भी प्राइस मेंशन नहीं है इस बॉक्स के ऊपर में। असेंबल्ड इन चाइना एंड ऑल, एवरीथिंग इज़ देयर। साइड से फिर वही, इधर भी साइड से हम देख ही चुके हैं। तो चलिए अब बिना लेट के इसे फटाफट अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं कि इसके अंदर क्या कुछ होगा। टन टन टन। ओ, इसे रखते हैं साइड में। अब करते हैं इसको फाइनली अनबॉक्स। इसके ऊपर कुछ भी नहीं प्रिंटेड है, ना ही कुछ टैग्स हैं। ओहो, तो ये दिखता है सबसे पहले। इसके ऊपर हमें कुछ मिल जाते हैं, क्विक स्टार्ट गाइड, ये HyperX के प्रोडक्ट के डिस्क्रिप्शन के बारे में। कॉन्ग्रेचुलेसन्स ऑन ज्वाइनिंग द HyperX फैमिली। तो HyperX टीम के तरफ से कुछ 2-4 शब्द आप बाद में पढ़ सकते हैं। इसके अंदर में हमें मिलता है सबसे पहले एक कीबोर्ड। ओह, काफ़ी हैवी एंड थिक सा वायर है गाइस, यू कैन सी हियर। ओ गॉड, ओ डबल कोड मिलता है हमें इसके साथ में। चलिए, ओ गॉड, लिटरली यार इट्स मोर देन 1.5 kg, आई थिंक सो। एलोय एलाइट की कुछ ब्रांडिंग, कुछ टैग, सीरियल नंबर एंड ऑल एवरीथिंग। चलिए इसको साइड में रखते हैं, देखते हैं और इसके साथ क्या क्या है। ओहो, गेमिंग करने के लिए हमें कुछ एक्स्ट्रा स्विचेस मिलते हैं। WASD 1 2 3 4। एक की रिमूवर है हमारे पास। हम सब कुछ देखेंगे, रिमूव करके भी इनफैक्ट देखेंगे। देयर इज समथिंग मोर, रिस्ट पैड, ऑसम। और देख लेते हैं इस बॉक्स के अंदर कुछ है तो नहीं। इसके अंदर कुछ भी नहीं है। चलिए इसे भी साइड करते हैं। ये रिस्ट पैड को बाहर निकाल लेते हैं, इसे भी खोलेंगे। ये वायर हैं इसके। टू लॉन्ग यार, टू लॉन्ग। आप आराम से अपने डेस्कटॉप पे लगा सकते हो, आप काफ़ी दूर तक जा सकता है ये। आप अपने लैपटॉप में भी इसे यूज कर सकते हो एज इट इज़ टू USB पोर्ट। सो अब इसे फटाफट इसके रैपिंग बैग से निकालते हैं ताकि हम इसके लाइट्स एंड ऑल को भी अच्छे से देख सकें।
ओहो, इसके एक तो स्विचेस बाहर आ रहे हैं। इसे हम लगा देते हैं। Guys, so this is the first look of this keyboard. I think इसके स्विचेस निकलते रहते हैं क्या ऐसे ही बिन से? यू कैन नॉट डू लाइक दिस एंड ऑल। कभी कभी इसके स्विचेस निकलते हैं इसके अंदर से। तो ये हो गया, ये रिस्ट पैड हो गया हमारे पास। इसको लगाते हैं। बस हल्का सा पुश करना होता है गाइस। मैं आपको एक बार फिर से इसे निकाल के दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये इसका ये रहा। इसमें हमें बस पोजीशन करना है और हमें बस पुश करना है। पुश करने पे ही अंदर चला जाता है। बस दो, ये बड़ा आसान सा चला जाता है एंड योर रिस्ट पैड इज़ रेडी। सो की स्विचेस भी फटाफट पहले खोल के देख ही लेते हैं। ये की रिमूवर हो गया हमारे पास। ये स्विचेस हो गए हमारे पास। लेट्स ट्राई टू रिमूव फ्यू ऑफ द की कैप्स। ये बड़ा ही आसान सा है। यू जस्ट नीड टू पोजीशन दिस वे। ये आप इसको पूरा पुश करोगे, इट विल गेट ऑटोमेटिकली लॉक्ड और उसके बाद आपको पुश अप करना है, ये सीधा निकल आएगा। ये बेसिकली कुछ नहीं, ये यहाँ पे जाके फंसता है, आप देख सकते हो। तो हमारे पास AST ने फाइनली की कैप्स चेंज कर लिया है और दिस इज़ द फाइनल लुक गाइज। दिस इज़ फाइनली असेंबल्ड एट माई टेबल। एंड आपको मैं ये कोड्स के बारे में बता दूं कि ये वाइट वाला जो कोड है, USB पोर्ट है, ये आपके कीबोर्ड के लिए है और ये ब्लैक वाला जो कोड है ये केबल और केबल 0 USB पोर्ट जो दिया हुआ है उसके लिए ही है। आपको मैं कुछ मीडिया बटन्स हैं उनके बारे में बता दूं। ये ब्राइटनेस के लिए है, 3 स्टेप्स में आप ब्राइटनेस बढ़ा और घटा सकते हो। ये लाइट के इफ़ेक्ट्स को चेंज करने के लिए है। ये प्रॉपर गेमिंग मोड में लाने के लिए है। इसमें आपके विंडोज़ कीज़ एंड ऑल ये काम नहीं करते हैं इस बटन को प्रेस करने पे। इनके सारे इंडिकेटर्स यहाँ हैं, बिल सी राइट अवे है। और कुछ मीडिया बटन्स हैं, ये रोल ओवर है, इसके ऊपर में वॉल्यूम के लिए है। ये बहुत ही इंप्रेसिंग लगा मुझे। सकते हो इसके वायर बहुत लंबे हैं गाइस, तो आप आराम से इसको कहीं भी ले जा सकते हो। अब मैं इसे प्लग इन कर रहा हूँ अपने लैपटॉप के अंदर सो डैट वी कैन हैव अ फर्स्ट लुक ऑफ दिस कीबोर्ड कि ये चलता हुआ कैसा लगता है फाइनली। ओह ऑसम, ऑसम, नो डाउट गाइस कि इसका लुक बहुत प्यारा है। तो सबसे पहले हम इसके फंक्शंस को देख लेते हैं। ब्राइटनेस, ये आपके पास एक ऑफ के लिए हो गया। देन यू हैव द फर्स्ट लेवल ऑफ ब्राइटनेस, सेकेंड लेवल एंड फाइनली द थर्ड लेवल, देन इट गोज़ ऑफ। ठीक उसी प्रकार से हमारे पास मोड्स चेंज करने के हैं, लाइटिंग मोड्स चेंज करने के ऑप्शन हैं। ओह क्या बात है, यहाँ आप देख सकते हैं कि केवल ये बार हमारे पास एक्टिव है, बाकी सारे स्विचेस बंद हैं। अच्छा ये ऐसे ही बंद है या टाइपिंग के बाद चलेंगे भी? ओके ओके, आप जिस की को प्रेस करोगे वो की
ये सामने से बहुत प्यारा लग रहा है, सच में बहुत प्यारा लग रहा है। बट अगर आपको पसंद है कि इसके लाइट इफ़ेक्ट्स चेंज हो, लाइक कि कलर मोड अगर आप चेंज करना चाहते हो इसके अंदर, तो वो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ये एक सिंगल लाइट के साथ है जो कि रेड कलर के साथ में है। अगर आपको RGB मोड चाहिए तो इसका RGB मोड भी आता है, HyperX Alloy Elite RGB के नाम से। वो थोड़ा सा कॉस्टली और पड़ता है। फ्रेंड्स, ये ब्लू स्विचेस और ब्राउन स्विचेस की तरह थोड़ा टफ तो नहीं है, इसके कीज थोड़े सॉफ्ट हैं। लाइक ब्लू स्विचेस और ब्राउन स्विचेस के की फोर्स जो है वो 50-60 ग्राम्स हैं, इसके काफ़ी कम है। इसको सॉफ्टली प्रेस किया जा सकता है, जो कि गेमिंग में काफ़ी हेल्पफुल होगा, क्योंकि गेमिंग में यू आर इन अ हरी टू प्रेस अ की, है ना। आपको कभी शूट करना होता है, कभी भागना होता है। तो इसके की साउंड तो अच्छे हैं। वाइल टाइपिंग द की साउंड इज गुड, इसमें दिक्कत नहीं है। और ये हिल भी नहीं रहा है। लाइक आप टाइपिंग के समय में आप काफ़ी फोर्स भी लगाते हो कभी कभी कीबोर्ड के ऊपर में, तो कीबोर्ड स्लिप भी करता है। कभी हल्का कीबोर्ड होता है तो वो अपनी पोजीशन से अलग निकल जाता है। फ्रेंड्स, नो डाउट कि ये टाइपिंग के लिए, प्रोग्रामिंग के लिए, गेमिंग के लिए, इन सारे कामों के लिए कीबोर्ड बहुत शानदार है। अब रही बात इसके प्राइस की, तो प्राइस यार अमेज़न के ऊपर में ये आपको मिलेगा 10,400 का। मैंने लोकल मार्केट से लिया है, उन्होंने मुझे 10,000 में दिया है। तो RGB वेरिएंट इससे थोड़ा सा महंगा है, वो आपको 12,000 तक का मिल जाएगा। वो भी आपको लोकल मार्केट में भी मिल जाएगा, आपको बाहर भी मिल जाएगा। और आप चाहो तो आप इसको हटा के भी यूज कर सकते हो, अगर आपके पास ये बल्कि हो रहा है या स्पेस का इशू आ रहा है तो आराम से आप हटा लो। इट्स नथिंग इन इट। और ये बिल्कुल ही प्लास्टिक का है, ये मुझे पसंद नहीं आया, ये बिल्कुल भी नहीं पसंद आया। ये बिल्कुल ही प्लास्टिक का है, यू कैन सी ऑल्सो रबर ग्रिप्स एंड ऑल हैं। ये बाहर से लग रहा है कि वो रबर है या कुछ प्रीमियम सा कुछ फील हो, पर ऐसा कुछ भी नहीं है इसके ऊपर में। बाद बाकी ये कीबोर्ड बहुत ही रोबस्ट है, बहुत ही हैवी है। और इसका जो एक्चुअल वेट है वो है 1.5 kg। मुझे लग रहा था कि उससे ज़्यादा होगा, पर कंपनी जो क्लेम करती है वो 1.5 kg क्लेम करती है विथ द रिस्ट पैड, जो कि मुश्किल से 10 से 12 ग्राम का होगा। दैट इज़ ऑल फॉर द डे गाइज, थैंक यू वेरी मच। आप कमेंट में बता सकते हैं आपको कैसा लगा वीडियो। थैंक यू सो मच।